निगम द्वारा जो है विभिन्न जगहों पे अलग अलग समय पे ड्राइव चलाई जाती है, जो कि सड़कों पे या नालों पे अतिक्रमण किया गया है अस्थायी रूप से। तो यहाँ पे भी आज सैलानी मार्केट में भी जो अस्थायी अतिक्रमण किया गया है, टीन शेड निकाल के या बाहर जो दुकानें रख के उस पर ड्राइव चला दी, ताकि जो है ट्रैफिक भी ईज हो सके, साथ में जो है जो अतिक्रमण किया गया है उसको हटाया जा सके। और ये अभियान जो है रेगुलर नगर निगम द्वारा चलाया जाता है और आगे भी चलाया जाता रहेगा। अभी डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से कार्रवाई की जा रही है, जो कि समय समय पर एक रेगुलर कार्रवाई है, नियमानुसार कार्रवाई है। उसी के दृष्टिगत पुलिस फोर्स यहाँ पर एहतियातन तौर पे सुरक्षा दृष्टि की ओर से यहाँ पर तैनात है और यहाँ पर ये इंश्योर किया जा रहा है कि शांति व्यवस्था कायम रहे। माना जा रहा है कि आरोपियों के इससे संबंध है? नहीं, ये जो कार्रवाई है टोटली इंडिपेंडेंट है और ये बरेली डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से की जा रही है। यहाँ पर पुलिस यहाँ पर सुरक्षा दृष्टि से लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए तैयार है।
আমাদের ভিডিও ভালো লাগলে লাইক এবং শেয়ার করুন। কমেন্ট সেকশনে গিয়ে জানান আপনাদের মতামত। আরও ভিডিও পেতে আমাদের চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন এবং প্রতি মুহূর্তে খবরের আপডেট পেতে প্রেস করুন বেল আইকন।